है और साइड साइड से ये पूरी स्ट्रीप बंद दी। तो एक शॉट चाहिए मतलब ऊपर वाला कुछ ऐसा कह रहा है। इस पर चढ़ के अभी ऊपर जाएंगे। ये पेड़ में बहुत अच्छे से चढ़ता है, गढ़वाली बहुत तेजी से ऊपर चढ़ता है। देखिए किस तरह से होता है। ये एक खाने से ही पेट भर जाता है। अब इसको खाएंगे भाई, पहले इसको सो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू यूकिल लैटेस्ट यूट्यूब चैनल। काफ़ी टाइम से हमारे चैनल पर वीडियो नहीं आ रही थी क्योंकि हम काफ़ी टाइम से बिजी चल रहे हैं आजकल। सो आज फाइनली ये वीडियो आया। कुछ टाइम से हमारे जो सब्सक्राइबर थे वो हमें कह रहे थे कि आप लोग हमें कह रहे थे कि जॉर्ज एवरेस्ट वाली जो वीडियो में हमने कैंपिंग करी थी उससे रिलेटेड आप कैंप से रिलेटेड वीडियो बना लो। तो आज वो कैंप लेके आ रखे आप पीछे देख लिए और आपकी डिमांड पर वीडियो बना रहे हैं। ठीक है, तो टेंट के बारे में थोड़ा डिटेल्स दे देते हैं और कैसे कैंपिंग होती है, ये बेसिक चीज़ें आपको बता देते हैं आज के इस वीडियो में। तो बन रहे वीडियो क्लास में। और जो भाई चैनल पर नए सब्सक्राइब कर देना, वीडियो लाइक करो सबसे पहले बताऊँगा। सो गाइज, ये हमारा कैंप है, ये केचुआ कंपनी का है जो कि हमें डिकैथलॉन कंपनी से लिया था लगभग 2000 रुपये का, और 2 टेंट लिए थे हमने। क्वालिटी बताओ तो क्वालिटी बहुत अच्छी है, आप अगर चाहो तो ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हो उसे। कंपनी का नाम देख लो, केचुआ। और ये है जिसका वर्जन है अवेंजर 2। ठीक है, तो ये इसकी डायमेंशन दे रखी है यहाँ पे, जिसे आप देख लीजिए। सो गाइस, अनबॉक्स करते हैं हमारा कैंप। ये इसके बाहर कवर हो गया और इसके अंदर मेन टेंट हो गया, जिसके अंदर ये अंदर वाला पार्ट है स्टैंड का, और ये बाहर से वाटरप्रूफ वाला है। ये इसके साथ इसको बेस देने के लिए इसकी स्टिक है। बाकी इसके साथ ये कुछ आपको ये मिल जाती है, क्या बोलते हैं ना, डोरी हुक है, ये साइड में ज़मीन पे लगेंगे। ठीक है, तो चलिए इसे फिट करते हैं। सबसे पहले कैंप लगाने से पहले ये आसपास अपनी जगह जरूर देख लेना एक बार। ठीक है, हाँ एक बार जगह और ऊपर पेड़ वेड़ सही होने चाहिए, ऐसा नहीं कोई थोड़ा पहले जब कैंप लगाते हो उससे पहले एक बार इस पर ज़रूर देख लेना कैसा है चारों तरफ। सबसे पहले आपको ये नीचे वाला पोर्शन है इसका तो आपको इस तरह से करना है। उसके बाद देंगे हम स्टिक के वाली, ये फोल्डेबल भी होती है, तो दिखा देता हूँ। तो ये इस टाइप की होती है, इसको आपको ऐसा करना होता है। तो ये स्टिक हो गई आपकी तैयार। और इसका जो इसके नीचे होल होते हैं, इनको फंसाना पड़ता है। एक मिनट दिखाता हूँ आपको। इसके अंदर से आपको इसको इस तरह से डालना है, और नीचे एक हुक होगा इस टाइप का, इसको फिर आपको इस टाइप में डालना है। ठीक है, इसको आपको क्रॉस में लगाना पड़ेगा इसके अंदर, और यहाँ से भी सेम ऐसे ही। तो ये हो गया आपका इस तरह से ये वाली स्टिक, और सेम हुक ऐसे होगा, और इसमें ऐसा फिट करना है। इस टाइप का कुछ बेस बनेगा, और इसके हुक होते हैं ये वाले, ये लगाने पड़ेंगे फिर आपको ऐसे। तो भाई जब देखिए टेंट के अंदर का पूरा बेस रेडी हो चुका है, और साइड साइड से ये पूरी स्ट्रिप बंद दी। टाइम देखिए ज़्यादा से ज़्यादा इसको 2 मिनट लगे स्टैंड को खड़ा करने में। ये कवर लगेगा अभी इसके बाहर पे, तो ये वाटरप्रूफ हो जाएगा पूरी तरह से। ठीक है, ये अंदर का पोर्शन है पूरा। यहाँ से ही बांधना पड़ेगा। ये लो भाई, अंदर से कुछ ऐसा दिखेगा। सो गाइस, ये टेंट हो चुका है अपना रेडी। इसके अंदर आप चाहो तो कुछ मैट वोट बिछा सकते हो नीचे, और उसके ऊपर रजाई बिस्तर अपना जो भी है उसे सही करेंगे हम अभी। तो गाइस, आपने लास्ट टाइम देखा होगा हमको लकड़ी जलाने को बिल्कुल नहीं मिला, तो हमने इस बार सिलेंडर कैरी कर लिया, तो अब दिक्कत नहीं है हमें, हम चलाएंगे भाई आराम से। शॉट चाहिए मतलब ऊपर वाला कुछ ऐसा कह रहा है। इस पर चढ़ के अभी ऊपर जाए। ये पेड़ में बहुत अच्छे से चढ़ता है, गढ़वाली बहुत तेजी से ऊपर चढ़ता है। पेड़ गिला और खाया।
बस काफ़ी होगा इतना। हाँ वहीं पे कर दे फिट। सो गाइस अभी हमने डिसाइड करा है कि पहले खाना वाना खा लेते हैं क्योंकि काफ़ी थक चुके हैं हम यहाँ पे, और 4:30 बज चुके हैं शाम के। तो पहले खाना वाना खा लेते हैं, अंदर बैठते हैं और बताते हैं आपको। जली जीवन है जंगल में। ओके सो गाइस अभी बैठे हैं हम लोग टेंट के अंदर। तो आप टेंट के अंदर व्यू देख सकते हैं, कितना मस्त लग रहा है यहाँ पे, मज़ा आ रहा है नहीं। अब हम खाना स्टार्ट करेंगे। तो अभी भूख लगी थी तो पहले अपना खाना स्टार्ट कर लेते हैं। जंगल में खाने का कुछ अलग ही मज़ा है यार, और वो भी अपना टेंट हो, अपना हो सब कुछ। तो 3 रोटी ला रखा है मैं। दिखा साई। तो भाई ये है रोटी, रुमाली रोटी। ये एक खाने से ही पेट भर जाता है। अब इसको खाएंगे भाई, पहले इसको खाएंगे। कोई बात नहीं। अब भाई मैं तो दूंगा चावल 2। हाँ तो गाइस खाना वाना हो गया। अब खाना हो गया और चाय पे चर्चा ना हो तो ऐसा हो ही नहीं सकता। वही तो अब बन रही है हमारी चाय। तो ये चाय हो रही लगभग 1 घंटे बाद। 1 घंटे में रेस्ट किया हमने टेंट के अंदर खाना वाना खा के। हाँ तो अभी आराम से मौसम पूरी तरह से सही है फिलहाल। अभी तो जो कढ़ाई है, आप सोच रहे होंगे कढ़ाई में चाय बन रही, जॉर्ज एवरेस्ट में भी कढ़ाई में ही चाय बनी थी। ये किसी और रीजन से लाए थे पर अनफॉर्चुनेट वो शाम को होगा। आपने सुना होगा नॉर्मल चाय, कुल्हड़ चाय, ये है कढ़ाई चाय। हाँ कढ़ाई चाय, लास्ट टाइम कढ़ाई चाय बनी थी। जिन्होंने जॉर्ज एवरेस्ट वाला ब्लॉग नहीं देखा जरूर देख लेना, समझ में आएगा यार ब्लॉग भी, ठीक है। उसी के रिगार्डिंग ब्लॉग बन रहा है। और मैं थोड़ा कोशिश करता हूँ यार इसमें बड़ी दिक्कत हो रही है यार। उधर था या उधर नहीं था यार, उधर तो सीधा हो रहा है, इधर है। चालू नहीं है। तो भाई जब भी बन रही हमारी कॉफ़ी, ताकि हम कॉफ़ी पर चर्चा कर पाएँ बाद में। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कढ़ाई बहुत ज़्यादा गर्म हो चुकी है, तो मैं पूरा दूध डालने वाला हूँ इसमें। तो इसमें चीनी डाल देता हूँ थोड़ा सा। 1 चम्मच हो गया, ठीक है। 1 चम्मच और डालूँ तो कितना लेगा? ज़्यादा रहता भाई। ठीक है मैं 3 डाल देता हूँ ताकि मिठास अच्छी रहे, ठीक है। और कॉफ़ी क्या करें, इसमें डालें या अलग से? इसमें डाल भाई, इसमें डालूँ? नहीं, काफ़ी लोग मैंने देखा ना कि वो पहले कप में कॉफ़ी लेते हैं तो बैंक रोबल नहीं लगे, तो फटाफट करना पड़ेगा। गैस है भाई, लकड़ी नहीं है। ये गैस है, अपने को लकड़ी की आदत पड़ेगी ना यार। ये कॉफ़ी अच्छे से बने ताकि, तो इसे मैं हिलाऊंगा ताकि पूरा फ्लेवर मिक्स हो।
कढ़ाई में यही दिक्कत होती है यार। जब स्टार्ट करते हैं अपना चाय पे चर्चा, और क्योंकि इसमें हम क्या करते हैं, कमेंट लेते हैं आप लोगों के, ताकि आप लोगों को भी अच्छा लगे और हमें आपके कमेंट पढ़ने में मज़ा आता है। तो इसी तरह से आप लोग कमेंट करते रहिए। तो आज हमने 5 कमेंट लिए। तो सबसे पहले कमेंट लिया मैंने मयंक राणा का, भाई टेंट के बारे में बताओ। इसी से रिलेटेड ये वीडियो बना रखी है, पूरी वीडियो देख ली होगी, तो भाई ये कमेंट इसी लिया मैंने, ठीक है। हाँ, और ये भाई 2 बार कमेंट कर चुके थे ऑलरेडी, इससे पहले वाले वीडियो में भी, तो इसीलिए उम्मीद करते हैं आपको टेंट से रिलेटेड सारी चीज़ें पता लग गई होगी। कोई चीज़ अगर फिर से मिस रहेगी तो पूछ लेना कमेंट में, बता देंगे। अगला कमेंट है BND राइडर्स, अरे यार इतने दिन से तुम्हारा वीडियो नहीं आ रहा, मैं तुम्हारे चैनल पर रोज़ सर्च करता हूँ, कभी नोटिफिकेशन मिस हो जाए, कभी नोटिफिकेशन मिस ना हो जाए, ऐसा कुछ कह रहे हैं। हाँ, तो ये बहुत अच्छी बात है, बहुत बहुत धन्यवाद कि आप हमारे YouTube चैनल को इतना प्यार और सपोर्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो यार वही है, नोटिफिकेशन बटन आप दबा दीजिए, तो आपको नोटिफिकेशन आते रहेंगे जब भी हम वीडियो डालेंगे, तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और इसी तरह उम्मीद कर देंगे चैनल पर वीडियो रेगुलर आते रहेंगे, फिलहाल अभी और भी काम कर रहे हैं तो इस वजह से बिजी है, ठीक है। तो जल्दी जल्दी आएंगे वीडियो, उसके बाद कोशिश करेंगे। आसिफ खान नेक्स्ट कमेंट, भाई जी आपने बहुत अच्छी वीडियो बनाई है, हमें पता है उत्तराखंड में बहुत, अब ये थोड़ा लैंग्वेज अलग है, अब ये भी है, इसलिए हम अपनी बाइक चलाते हैं। लड़कियों ने भी मना करेंगे कि उत्तराखंड ना जाएं। शुक्रिया भाई। उत्तराखंड आ सकते हैं ब्रो, ऐसे कोई हम मना नहीं कर रहे उत्तराखंड मत आओ, पर ये है कि आप ऐसी जगह मत जाओ जहाँ पे प्रॉब्लम है, क्योंकि उत्तराखंड की बात, हिमाचल देखो, जितने भी पहाड़ी राज्य हैं, हाँ, लॉन्ग राइड ना करें जहाँ पर थोड़ा रास्ते की प्रॉब्लम है, बाकी ठीक है आप आ सकते हैं। तो कोई उत्तराखंड में आप मसूरी आ सकते हैं, चकाता जा सकते हैं, देहरादून आप पूरा घूम सकते हैं, और बहुत सारी जगह है जो अभी सेफ है, आप घूम सकते हैं, ठीक है। कई लोग पूछ रहे थे मेरे से लास्ट वाली वीडियो में कि भाई हम आ सकते हैं मसूरी। 4 धाम यात्रा ना करें तो वो सही रहेगा, वो क्योंकि वो रूट ही थोड़ा ऐसा है। 4 धाम यात्रा वैसे भी गवर्नमेंट ने बंद करी हुई है अभी, तो कोई वो नहीं बनता, ठीक है। नेक्स्ट कमेंट है फैक्ट स्टोर का, ये भाई हमेशा कमेंट मारते हैं, भाई तुम्हारा कमेंट में ले लिया, मेरे कमेंट नहीं लेते, बिना वेट भाई बिना वेट के भी अच्छे लग रहे हो भाई। थैंक यू यार भाई, बहुत बहुत धन्यवाद। और जैसे आप कह रहे हो कि आपका कमेंट लेते नहीं, यार देखो पढ़ते हम रोज यहाँ पे कमेंट, ऐसी बात है, आप हर वीडियो में करते हो, तो इस बार आप कमेंट भी ले लिया। हाँ, और भाई आपसे एक गुजारिश है, आपका नाम जरूर जाना चाहूँगा, फैक्ट स्टोर कोई ऐसा नाम। हाँ यार, अपना नाम भी जरूर बता दें, अगर आपका मतलब यूट्यूब में कमेंट में अगर कोई दूसरा नाम आता है तो अपना ओरिजिनल नाम बता दें तो ज़्यादा बेटर रहेगा, इससे आप कनेक्ट हो पाएंगे ना हमसे, हम पहचानेंगे आपको कि आप कौन हो। अगला कमेंट है बबलू शर्मा जी ब्रजवासी, की बेटा ब्रो बहुत अच्छे वीडियो बनाते हो, कभी बद्रीनाथ जी और वासुधारा पे भी वीडियो बनाओ। बिल्कुल बबलू भाई, आपको हर जगह की वीडियो दिखेगी यूके लेटर पे, और थोड़ा टाइम समझ सकते हो आपकी, उसके लिए टाइम चाहिए, और बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो ये थे आज के 5 कमेंट। हाँ, तो 5 कमेंट पूरे हो चुके हैं, और ऐसे ही कमेंट करते रहिए, और हम आपको चाय की चर्चा में ऐसे लाते रहेंगे। बिल्कुल, तो आपके कमेंट पढ़ के हमें बहुत अच्छा लगता है यार, इसी तरह से आप कमेंट करते हो ताकि अगली वीडियो में हम आपका कमेंट ले लें और आपको भी अच्छा लगे, हमें भी अच्छा लगे, ठीक है। तो फिलहाल आज के ब्लॉग में इतना ही, उम्मीद करते हैं आपको ब्लॉग पसंद आया होगा, और कोई सवाल सुझाव तो कमेंट में दे सकते हैं आप लोग। और जो भाई वही पुरानी 3 बातें, जो भाई चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और जो पुराने हो बेल आइकन जरूर दबा देना। और आपको अच्छी अच्छी फोटोज देखनी है, कुछ भी चीज नई हमारी जो लाइव अपडेट देखनी है, तो आप इंस्टाग्राम पे जरूर, बिल्कुल भाई, फेसबुक पेज भी उस पर आ जाना, ठीक है। बंद करें, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, टिल देन राइट सेफ एंड बाय बाय। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड। तो अभी कॉफी खत्म नहीं हुई, अभी पी रहे हैं। तो गाइस आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, जब भी आप आते हो जंगल में या उत्तराखंड के किसी भी पर्यटक स्थल में, प्लीज जो ये कूड़ा है ना, इसको अपने साथ लेके घर जरूर जाना, पैक करके। जंगल में कभी मत छोड़ना, या जैसे आप कभी बाहर घूमते हो खुले में तो मत करना ये सब, ठीक है। तो ये कूड़ा हम बैग में पैक करके लेके जाएंगे घर, ताकि इसे डस्टबिन में फेंके, यहाँ नहीं फेंकना आसपास कहीं, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आप इसी तरह से इस काम को करें।